अस्सलाम वालेकुम जी। 5 मरले का सेट पे तैयार होना है जी। कार पोरो जी, सीढ़ी छत जा रही है, मार्बल का काम जारी है। कार पोरो जी सीलिंग हुई पई जी। नाल एक बेडरूम का दरवाज़ा नाल इसने घेर ली है, नाल आगे इसने बात है। मार्बल का काम जारी है। बैठो जी, छोटा जैसा हाल है, ये हाल ना दरवाज़ा जी। ये सामने 2 कमरे हैं, ये किचन है जी। किचन का दरवाज़ा, किचन की विंडो होते एग्जास्ट खुला। ये आगे जी कमरा है, राज जी। सामने भी एक बाथरूम है, ये से पीछे रोशनी से घेर ली जी। ये भी सामने भी एक बात है, इस साइड से जी एक बात है, साइड होते हुए जी। इसी तरह नोते भी काम किए हैं जी, डबल मंजिल है।